देखें जी माशाल्लाह बिल्कुल तैयार हो गया और ब्राउन ऊपर से चीज़ हो गया, अच्छा कीमा गल गया। और आप लोग ज़रूर इस तरह बनाएं डिश मेरी। और जो कीमा हमारा बीफ का ये डाल देंगे इस तरह हम डालेंगे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं ठीक हूँ। और बहुत शुक्रिया जी, आप लोग मेरा चैनल देखते हैं और सब्सक्राइब करते हैं, फॉलो करते हैं, लाइक करते हैं। और अच्छी अच्छी मैं रेसिपियाँ बनाऊँ आप लोगों के लिए। और आप लोग शेयर करें ज़रूर मेरे चैनल को। और अल्लाह आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे। चले जी, मैं आज बनाने लगी हूँ। मैंने कहा मेरा दिल कर रहा था बैंगन का ना वो भर के ना कीमे के बनाऊँ, तो मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करूँ ज़रा। ये मैंने लिया हाफ के जी बीफ का कीमा लिया, आधा किलो, ठीक है। और ये मैंने प्याज लिया एक मीडियम साइज का, छोटा छोटा काट लिया। इसको मैं हंडी में डालूंगी और इसको हल्का सा भूनूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ जी। और ये मैंने देसी घी डालूंगी 2 चम्मच। ये मैं डालूंगी लहसुन अदरक का पेस्ट भूनते हुए। और ये टमाटर का पेस्ट मैंने बनाया पानी डाल के। और ये हमारे मसाले जाएंगे इसमें ना। ये ज़ीरा पाउडर पिसा हुआ, धनिया पाउडर हाफ़ टी स्पून ये। और कुटी हुई रेड मिर्चें हाफ़ टी स्पून, 1 टीस्पून। और आधा टीस्पून मैंने डाल देंगे काली मिर्चें। और ये कश्मीरी मिर्चें लाल हाफ़ टी स्पून डालनी है। और नमक हस्बे ज़रूरत आपने डालना है। और ये मैं चीज़ ऊपर डालूँगी, ये मैंने क्रश करके रख लिया। और शिमला मिर्च मैंने थोड़ी सी बारीक काट ली है और ये भी डालूँगी इस कीमे को। फिर मैं ना इसको मैंने ना अब बैंगनों को ना हल्का सा फ्राई कर लिया। ये हल्का सा मैंने ये देखें इस तरह कर लिया हल्का सा फ्राई। और इसके अंदर से मैं ये निकाल दूँगी और ये मैं भूनूँगी इसको ज़रा, प्याज को ब्राउन करूँगी हल्का सा। कीमे को फुल पकाना नहीं है आप लोगों ने। तब ब्राउन हो गया। अब मैं डालूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको अच्छी तरह हम भूनेंगे। हल्का सा पानी डालूँगी, गर्म पानी डालना आप लोगों ने, ठंडा पानी नहीं डालना। अब मैं जो कीमा हमारा बीफ का ये डाल दूँगी। मैं साथ ही ना हाफ़ टी स्पून 1 टीस्पून नमक डाल दूँगी। आपने ज़्यादा नहीं डालना, ये ना हंडी में ज़्यादा हो जाए। थोड़ा सा कीमा भून के आप टेस्ट कर लीजिएगा, अगर कम लगे तो आप लोग फिर डाल दें। कीमा भी आपका अच्छा होना चाहिए, ज़्यादा चर्बी वाला नहीं होना चाहिए। फिर वो खाली फैट ही अंदर नज़र आएगी, ज़्यादातर बहुत ज़्यादा चर्बी। अब मैं साथ ही ये मसाले डाल दूँगी इसके अंदर। ये जो मैंने आप लोगों को दिखाए हैं ये मिर्च डाल दूँगी। अब हम इसको ना भूनेंगे ज़रा। ये 5 मिनट भून के तो आपने ना पानी थोड़ा सा डाल के इसको गलने के लिए रख देना। ये अब मैं थोड़े शिमला मिर्च डालूंगी हल्की आंच से, आधी। ये हमारी दम में ये हो जाएगी। अब मैं ना वो फिलिंग करती हूँ बैंगनों के अंदर।
और बैंगनों के अंदर से मैंने ना ये इसका गुद्दा निकाल लिया बैंगना का, तो ये भी मैं अंदर डालूँगी कीमा और फिर करती ये ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह मैंने बैंगनों के अंदर डाल देना कीमा। ये भर के इस तरह हम डालेंगे। बाकी कीमा मैं साथ डाल दूँ इसके अंदर ही। मैं ये जो मिक्स किया हुआ है ये सॉस ये डालूँगी। ये हम सारा डाल देंगे। ये इस तरह डाल दूँगी चीज़। ये छोटे चेरी टमाटर ये मैं डाल दूँगी एक। और मैं ना ओवन के अंदर रख देती हूँ बेक करने के लिए, फिर तैयार होते फिर आप ये देखें जी माशाल्लाह बिल्कुल तैयार हो गया और ब्राउन ऊपर से चीज़ हो गया और अच्छा कीमा गल गया। और आप लोग ज़रूर इस तरह बनाएं डिश मेरी, और फॉलो करें मेरे चैनल को, लाइक करें और दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।